बाकी तो अभी तो अपना तो हो गया है लगभग। कितना? 76.7 है। हम्म। कितना वजन कम हुआ आपका टोटल? टोटल में 85.5 था, तो 9 किलो के आसपास हो गया। हम्म। आप फोटो भेजें, फोटो, रिसेंट फोटो भेजिए, कोलाज बनाते हैं, कंपेयर करते हैं, देखते हैं कैसे क्या है। हम्म। पेट पूरा अंदर हुआ है कि नहीं, फ्लैट हुआ है पेट? पेट तो हो गया है, हम्म। लगभग तो हो गया है, थोड़ा बचा हुआ है। हम्म। ठीक है। कितना दिन लगा आपको 9 kg लॉस होने में? 9 केजी लगभग 2 मंथ हो गया अपने को, 7 तारीख को। हम्म। कैसा लग रहा है आपको प्रोग्राम में? प्रोग्राम में तो बढ़िया लग रहा है। हम्म। कुछ बता सकते हैं, कुछ हेल्थ इशू पहले था अभी ठीक हो गया? हेल्थ इशू देखा जाए तो मुझे खांसी का थोड़ा प्रॉब्लम था, तो अभी तो उतना ही नहीं है। विंटर में मुझे तकलीफ होता था, हम्म। सर्दी और खांसी का, तो अभी हम्म। प्रॉब्लम है ही नहीं। ओके। और ब्रीथिंग में जो खराटे लेता था वो कम हो गया, हम्म। तो मतलब वो तो है। हम्म। और बाकी तो ऐसे तो हल्का तो लग रहा है, हल्का महसूस हो रहा है। हम्म। हम्म, ओके। हम्म। तो एक्सरसाइज का कैसे करना है कि सप्ताह में 2 दिन या 3 दिन दौड़िए, गो फॉर रनिंग। ओके। 3 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 7 किलोमीटर, हम्म। इस तरह से अपने आप को डेवलप करना है। जितना देर कर सकते हैं, जितना दूर दौड़ सकते हैं दौड़िए। ओके। ओके। एंड सप्ताह में 4 दिन कम से कम आप ये एब्स वाला एक्सरसाइज कीजिए जो भेजा हूं मैं। ओके, ठीक है। ओके। ठीक है। तो इस तरह हम्म, से कीजिए, ठीक हो जाएगा। ठीक है। हम्म। दोज हु अंडरस्टैंड द रियल वैल्यू ऑफ हेल्थ, वो कभी मना हम्म, नहीं करेगा। हम्म, आप ही सोचिए ना, अगर हेल्थ अच्छा नहीं होगा तो कितना दिन लोग ऑफिस जाएगा? बराबर। आदमी अगर बीमार है, सीरियस है, तो हम्म। पहले ऑफिस जाएगा कि हॉस्पिटल जाएगा? पहले तो हॉस्पिटल ही जाएगा ना। हाँ। तो कहाँ गया फिर ऑफिस का उस दिन? तो कोई मना नहीं करता है, जो अच्छे लोग रहेंगे ना वो कोई मना नहीं हम्म, करेगा। हम्म, ओके। तो डालिए, लीड जनरेट होगा तो पैसा कमाइए ना। अभी आपने फिटनेस कर रहा है तो इससे पैसा कमाइए। हम्म, पैसा कमाइए, दूसरा बात है प्लस सेवा हो जाएगा, एक अच्छा भाव मिलता है। ओके। हाँ, ठीक है। ठीक। आप देख पा रहे हैं ना कितना प्रोग्राम में वैल्यू है? हाँ, बराबर। बिना एक्सरसाइज का, बिना टफ एक्सरसाइज का, बिना जिम का आदमी वेट लॉस कर रहा है। हम्म, बराबर। आप कितना दिन एक्सरसाइज किया आप देख सकते हैं, आपका बिजी लाइफ स्टाइल है ना? हम्म, बराबर। बट फिर भी 9 kg वेट कम हो गया आपका 2.5 महीने में। हम्म, है ना, हम्म, कैसे हुआ? तो प्रोग्राम में कुछ अच्छा चीज है ना, हम्म, वो बांटिए और क्या। हम्म, है ना, तो डालते रहिए, स्टोरी स्टेटस में डालता है। स्टार्ट कीजिए वहां से, स्टोरी स्टेटस में डालना। ठीक है। चलो। ओके। ठीक है। ठीक। देखिए, अगर मन में रहेगा कि मैं लोगों की हेल्प करना चाहता हूँ, हम्म, तब ये अंदर से आएगा कि चलो ये मैं डाल रहा हूँ लोगों की हेल्प करने के लिए। हम्म, मेरी वजह से किसी बंदे का हेल्थ अच्छा हो जाएगा और वो जिंदगी भर हेल्दी एंड फिट रहेगा, तो मेरा नाम लेगा। बराबर। तो ये भाव रखता हूँ मैं। हम्म, बहुत सारे कष्ट भी आते हैं, बहुत लोग क्रिटिसाइज भी करेगा कि प्रोग्राम महंगा है, हम्म, सप्लीमेंट यूज करता है, हम्म। सब लोग बोलेंगे। बट एंड ऑफ द रिजल्ट क्या है, एंड ऑफ द डे क्या है? एंड ऑफ द रिजल्ट तो है ना। एंड ऑफ द डे क्या होता है?
प्रोग्राम जब कंप्लीट होता है तो उसका हम्म। शरीर हल्का लगने लगता है। शरीर के अंदर में जो भी खराबी था वो ठीक हो जाता है, लीवर ठीक हो जाता है। हम्म। अच्छा जीवन व्यतीत कर रहा है। बीमारी उसको 10 साल डिले हो गया, जो बीमारी आने वाला था 10 साल बाद आएगा। बराबर। ये सब का वैल्यू है कि नहीं? बराबर। हम्म। है ना? तो वो एक तरह का सेवा भाव आता है कि भाई मेरी वजह से ये आदमी एक अच्छा जीवन, हेल्दी एंड फिट लाइफ स्टाइल जीवन व्यतीत करेगा, हॉस्पिटल बार बार नहीं दौड़ेगा। बराबर। तो ये फीलिंग आता है अंदर से। हम्म। अच्छे काम में जो है बहुत कम लोग ही अप्रिशिएट करेंगे, ज्यादा लोग हम्म। आपको क्रिटिसाइज करेंगे। हम्म। बट फिर भी मैं करता हूँ, फिर भी लोग करते हैं। क्यों करते हैं? हम्म। क्योंकि उसके अंदर भाव में वही चीज निकलता है कि हमें लोगों की सेवा करना है। बराबर।